हेलो हाय नमस्कार मुई हूँ इतिप्रिया सिंह आपण मन को स्वागत करुचे मोर चैनल जार ना भी हूँ इतिप्रिया सिंह। तो चलो स्टार्ट करमा आजिर वीडियो रे आमे जिमा तालमिटिंग वाटरफॉल जेनटा कि कोरापुट रे अच्छे। कोरापुट रो काकरीगुमा गोटे ब्लॉक टे कोरापुट रे एका। तो आमे इन लक्ष्मीपुर रु काकरीगुमा आड़े जिमा मुई कोरापुट आड़ू नहीं आसपार मुई लक्ष्मीपुर आड़ू आसचे। तो एटा से रूट मुई देखौचे रास्ता देखौचे रास्ता हेतर लई देखौचे जे रास्ता केते बढ़िया अच्छे। आमर सबु जगह हेते पहाड़ पर्वत नहीं थे तो हेतर लई मैं रास्ता भी शूट करिछे रास्ता भी इथरे ऐड करा हिचे। तो आपण माने देखुन रास्ता और तापरे टिके टाइम पर आमे तालमिटिंग भी पहुँचीमा तो देखुदा। एबे आमे क्रॉस करमा बॉक्साइट माइंस जेनटा कि काकरीगुमा लक्ष्मीपुर मझीरे अच्छे। एबे आमे पहुँची गला न काकरीगुमा इन बोर्ड रे लेखा हितबा तालमिटिंग वाटरफॉल आउ अच्छे 14 किलोमीटर। तो ई रास्ता तक टिके ठीक ठाक थिला। एबे गाँ गला परे भी केते रास्ता ठीक थिबा तापरे एते टर्निंग अच्छे। आमर वेस्टर्न ओडिशा कि साउथ ओडिशा रो फ्लैट रास्ता माने हमको इटे नुआ लगबा तो देखी करी ड्राइव करबे। इन तापरे मझीरे आउ गोटे बोर्ड पले आसला इन जेहेतु कि दुईटा रास्ता अच्छे। तो यहाँ गोटे ठीक कराई जे बोर्ड माने मझी मझी दिखाई क्या कन्फ्यूजन नहीं हुए। असली रास्ताटा एबे स्टार्ट हेबा। एबे जेन हे पहाड़ माने देखुछन हे पहाड़ रो साइड साइड रे एका हमको बहुत डे अप डाउन देकरी जिबार अच्छे। तो प्रिफर करबे कि बाइक रे जिबे गाड़ी रे जिबाटा बोधे मोर हिसाब रे रिस्की है। बाइक रे जिबाटा ही ठीक।
इन आमे पहुँची सारलान तलमिटिंग वाटरफॉल। इन तलके आमको इनु उतरबार अच्छे। इन जेन कुकुर मैंने देखुछन हेमाने ही आपण उनको रास्ता देखाबे, आमको भी हेमाने ही रास्ता देखते। एबे उतरीमा रास्ता तो देखी पड़ते केते शान अच्छे। और जंगल भितर केन आड़ू रास्ता तो गोटे ही बनाई, बाकी कुकुर मैंने सेन जेन अच्छन 4-5टा पुषिछन के काଣା मुझे नहीं जानी, बाकी बहुत हेल्प करते से आगे आगे जाऊे आमे हजमा नहीं बोली कि क्या है जे मत भल लगला सेटा सेन स्ट्रीट डॉग माने एका थिले। तलके उतरला पर एबे वाटरफॉल पाके आमे पहुँची गलान। इटा साइड साइड मुझे जाऊे वाटरफॉल भितर मुझे नहीं जीबार ताली, तलके जिमी कुकुर मैंने आगे आगे जाऊन ताली। एबे देखुन आउ हाँ चेष्टा करबी शूज ही पिंधिक जीवे। मुई जेनता चप्पल पिंधिचे एंता पिंधिक नहीं जेबे, बहुत स्लीपरी अच्छे से तलके उतरला बेले भी आउ हे वाटरफॉल भीतर के भी।